जी जनाब, की हाल है। हालत मेरी को थोड़ा सा इग्नोर करना क्योंकि बारिश हो रही है, इस वजह से ऐसी हालत हुई पड़ी है। तो फ़िलहाल भी बारिश हो रही है, मैं बाहर निकला और मौसम इंजॉय करने के लिए। तो चैनल पर नए हो सब्सक्राइब करो और साथ जो बेल है उसको प्रेस करो ताकि हर आने वाली न्यू वीडियो की अपडेट आपको टाइम पर मिल सके और वीडियो आप टाइम पर देख सकें। तो अच्छा जनाब, सुबह क्या रात की बारिश हो रही है और ये कुछ सीन है। अभी बारिश रुकी है, मैं बाहर निकला हूँ, बाहर का मौसम देखता हूँ, लेकिन फिर से बारिश स्टार्ट स्टार्ट स्टार्ट। ये कुछ सीन है यहाँ के, ये देख सकते हैं बारिश फिर से आना स्टार्ट हो गई है। और कुछ ऐसे सीन यहाँ से अभी पहले ही भैंसों के नीचे जो जगह है वो सूखी नहीं थी, खुशक नहीं हुई थी। उसकी रीज़न ये थी कि लास्ट टाइम जब बारिश हुई थी तो ये सारी जो जगह है ये गीली हो गई थी, यहाँ पर कीचड़ वगैरह बन गया था। अभी वो खुशक हुई नहीं थी, ऊपर से फिर बारिश आना स्टार्ट हो गई है। उसके अलावा एक मिनट, ये इस साइड पर जो भैंसें हैं हमारी, इनका भी यही हाल है। और बारिश चेक करें, आ रही है चारों तरफ। ये कुछ यहाँ से सीन है। मोबाइल अभी फ्रंट स्क्रीन जो है वो बिल्कुल गीली हो चुकी है, टच काम ही नहीं कर रहा। कपड़े जो हैं ऑलरेडी कुछ गीले हो चुके हैं। अब ये वाइट कलर में है तो ज़्यादा नज़र नहीं आते, इसलिए मैं अंदर जा रहा हूँ क्योंकि ज़्यादा अगर गीले हो गए फिर डांट पड़ेगी। उससे बेहतर है कि मैं अंदर ही चला जाऊँ क्योंकि बारिश अच्छी खासी हो रही है। अभी पंखा चलाता हूँ तो ये खुशक हो जाएंगे और फिर जब बारिश रुकेगी तब बाहर जाऊंगा, आपको बाहर की सीन दिखाऊंगा कि फसलों वगैरह क्या हाल है, क्योंकि सारी रात से बारिश होती रही है। और चेक करें आप, तन कैमरे में सही से ब्राइटनेस ज़्यादा है तो इसलिए सही से नज़र नहीं आता। तो फिलहाल चारों तरफ बारिश ही बारिश। ये चेक करें, बारिश रात में एक ही मसला कीचड़ का होता है, जब बारिश होती है तब बहुत ज़्यादा कीचड़ बनता है। अब ये चेक करें, बारिश रुकी है और बादल अभी भी मंडरा रहे हैं, आँख में चोली खेल रहे हैं और बारिश जो है वो अभी रुक चुकी है। कीचड़ तो है जो वो पड़ गया है। हमारे यहाँ सबसे ज़्यादा बारिश का जो नुकसान है वो भैंसों को ही होता है। बाद कुछ इस तरह के मंजर हैं जनाब यहाँ के। ये चेक करें, फिर से स्टार्ट हो गई है, थोड़ी थोड़ी छोटी छोटी बूंदें जो आना स्टार्ट हो गई हैं फिर से। यहाँ से ये काली घटाएं छा गई हैं और ज़्यादातर काली घटाएं पहले ही बूंदें पड़ी हुई हैं। इसके ऊपर जो शायद आपको आवाज़ सुनाई दे रही होगी, फिर से बारिश स्टार्ट हो गई है। ये चेक करें, ये चेक करें भैंसें चारा कितना ख़राब कर रही हैं। अब जब बाहर इन्होंने फेंक दिया, ये तो ज़ाहिर सी बात इन्होंने नहीं खाना क्योंकि नीचे कीचड़ वगैरह और गंद पड़ा हुआ है। ये चेक करें, तो ये ऑलमोस्ट इन्होंने नहीं खाना, शायद ये तो खा रही है। इसको पता है भूख क्या चीज़ होती है। वैसे चेक करें, वो जनाब तो फ्री में अपना जान दिल करता है वहाँ से खाते हैं। ये चेक करें, मरदा मार मरदा है। वेख रखी,
और फिर से थोड़ी बहुत बारिश का मौसम। ये कुछ यहाँ से व्यू है। ये जो सारी भैंस है ये कज़न लोगों की हैं, हमारी वो वाली हैं उस साइड पे। ये कज़न लोगों की सभी हैं। इनका भी वही हाल होता है जो बारिश के मौसम में हमारी भैंसों का होता है, वो देखें। लेकिन बारिश के मौसम में ये परिंदा जो है ना ये आज़ाद हो जाता है। सारा दिन इसका यहाँ पर गुजरता है, यहाँ खेतों में अपनी मर्ज़ी का खाता है और हड हरामी करता है। चेक करें, आ जाओ। कहते हैं रब की शान। अब सारा दिन बारिश होती रही है, अभी बारिश रुकी है। ये चेक करें, चेक करें, अभी धूप निकली है, अभी अभी कुछ सेकंड हुआ है यार। अभी जो ये व्यू लग रहा है ना, कसम से दिल कर रहा है बंदा यही देखता रहे। चेक करें, अभी अभी ये देखें, अभी बूंदें बारिश की जो हैं वो अभी ऊपर ही पड़ी हुई हैं। ये चेक करें, और धूप निकल आई है। हर चीज़ जो है वो चमक उठी है। चेक करें, फसलें हो या जो भी हो, बहरहाल वीआईपी निज़ाम जनाब बन गया है। वीआईपी इस तरह कुछ निज़ाम है यहाँ से। और एट द एंड सूरज। और ये चेक करें, यहाँ से सारे पैसे जनाब इसी के हैं। ये चेक करें, अभी फिर सूरज गरूब होते हुए इस तरफ काली घटाएं हैं। यहाँ से ये कुछ है धूप के किनारे, धूप थोड़ी बहुत। बाकी दूसरी तरफ यही व्यू है। अब फिर बादल आ गए हैं, एक सेकंड में धूप और एक सेकंड में बादल, रब जो चाहे कर। अभी सूरज जो है वो बिल्कुल गरूब होने पे है, बिल्कुल ही एंड पे है। ये आप देख सकते हैं, बहुत प्यारा व्यू है। और जब भी बारिश होती है हमारे विलेज में, ये जो रास्ता है ना इस साइड को जाता, दो विलेज हैं, एक वो सामने है हमारे घर के बिल्कुल साथ ही 1-1.5 किलोमीटर फासले पर, एक इस साइड पर है वो सामने। लेकिन जब बारिश होती है ना तो इस सड़क का जो हाल होता है ना, बस क्या बताऊँ। ये रास्ता समझ लें लॉकडाउन हो जाता है। अब ये आप देख सकते हैं अगर 1-2 और रेडियाँ गुजरी तो इसके हालात इस जैसे हो गए। फिर यहाँ से गुजरना वहाँ आगे तो बहुत ही ज़्यादा ख़राब है ना। और ओवरऑल ये कुछ व्यू है। यहाँ पर वाइट से कुछ चीज़ नज़र आ रही है और बाकी अभी तक घटाएं छाई हुई। बारिश होती है हमारा ये वाला जो रोड है इस साइड विलेज को जाता है, वो सामने वाला वो ज़्यादा डैमेज होता है क्योंकि ये कच्चा है, पक्की सड़कें नहीं है, तो ये ज़्यादा डैमेज होता है बनिस्बत उस साइड पर जो हमारा विलेज है उस वाले। ये विलेज अलग है, वो विलेज अलग है, दोनों छोटे छोटे हैं। यानी कि कुछ घर हैं, समझ लें 30-40 घर एक साथ रहते हैं, तो वो इस कॉल्ड विलेज। तो इतना बड़ा विलेज नहीं, छोटे छोटे बस घराने हैं। और हम उस विलेज से भी बाहर होते हैं। ये हमारा घर है, ना इस साइड पर घर है, ना इस साइड पर, ना इस साइड पर, ना इस साइड पर। पुरसकून माहौल में होते हैं, कोई टेंशन नहीं, कोई रोला नहीं, कोई कुछ नहीं। हाँ, घर से बाहर निकलते साथ ही पक्की सड़क है, उससे सीधा अपना मेन रोड पर। शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह बहुत बेस्ट जगह पर घर है। अल्लाह ताला ने जिसको जिस जगह पर रखा है उसको उस जगह पर परफेक्ट वो बंदा है, तभी उस जगह पर रखा है। हम लोग ही हैं जो नाशुक्री करते हैं कि हमने ये हमारे पास सहूलतें नहीं, वो सहूलतें नहीं। अल्लाह ताला ने जो कुछ दिया है ना उसी पर राज़ी रहो, तो वो इतना देगा, आपकी सोच है। तो अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला ने बहुत ही यार पुरसकून जगह पर रखा है। जैसा कि अब ये वायरस फैला है कोरोना वगैरह, तो शहरों में जो लॉकडाउन हुआ है वहाँ पर तो लोगों को बाहर निकलने ही नहीं दे रहे।
लेकिन यहाँ पर तो हम बाहर अपना घूम रहे हैं, कोई मसला नहीं। लेकिन घूमने से मुराद बाहर विलेज से बाहर नहीं जा रहे, यानी कि विलेज वगैरह में नहीं जा रहे, यहाँ अपना सब्ज़ खेतों में बाहर घर के काम का सुकून से कर रहे हैं, कोई मसला नहीं, कोई कुछ नहीं। हाँ, एहतियाती तदाबीर तो ज़ाहिर सी बात है करनी है, वो कर रहे हैं। हम भी मास्क वगैरह पहन लिया बाहर जाते वक्त, लेकिन ज़्यादा दफ़ा हम घर ही होते हैं, घर के काम काज करते हैं। अच्छा, घर से जो इस तरफ को विलेज है ना, ये वाला, इसका रास्ता पहले तो पक्का था, अब दरमियाना हो गया, यानी कि फुल पक्की नहीं है, ये पक्की थी लेकिन इतनी उन्होंने घटिया तरीन इसमें जो वार किया था। अब देखें इसकी हालत जैसी हुई पड़ी, लेकिन फिर भी उस दूसरे रास्ते से काफ़ी हद तक अभी भी बेहतर है, यानी कि मोटरसाइकिल वगैरह सुकून से गुजर जाता है, इतनी ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं होती। पानी वगैरह खड़ा हो जाता है अगर ज़्यादा बारिश हो साइडों पर, लेकिन दरमियान में कोई मसला नहीं। और ये अंकल लोगों ने कमान लगाया है, वो सामने जो कमान था उसका ही बीज है, रेड कलर का जो होती है, रेड नस्ल का, वहाँ से बीज लिया और यहाँ पर लगाया, वो सामने वाला। और उसके अलावा ये कोई बागात वगैरह के सीन है। बारिश के बाद हर चीज़ जो है धोप गई है, साफ़ हो गई है। बागात जो हैं वो बिल्कुल साफ़ हो गए बारिश के बाद, सफाई हो गई है भाई चारों तरफ। यहाँ से मेरे घर का कुछ व्यू इस तरह का है, चेक करें, सब्ज़ा ही सब्ज़ा है। और ये रास्ता हमारे विलेज को जाता है, और ये जो रास्ता है ये दूसरी तरफ, यानी कि मेन जो सड़क है, ये नीचे कुछ घर वगैरह हैं उनकी तरफ, और ये रास्ता मेन सड़क जो है उस तरफ जा रहा है। अच्छा, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह अभी बारिश रुक गई है, रुक तो गई है लेकिन धूप वगैरह नहीं निकली, अभी बादल ही हैं। अब देखते हैं फिर पता नहीं किस टाइम होना स्टार्ट हो जाए, कोई पता ही नहीं। आँख मचोले खेल रहे हैं बादल और जो बारिश, कभी बारिश आ जाती है, अब फिर बूंदे आना स्टार्ट हो गई हैं। ये चेक करें कुछ व्यू, फिर बारिश स्टार्ट हो गई है। तो यही छोटी सी वीडियो थी, आई होप आपको पसंद आई है। पसंद आई है लाइक शेयर, चैनल पर नए हो तो वही सब्सक्राइब करके साथ जो बेल है उसको प्रेस करना है, ताकि हर आने वाली न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन आपको टाइम पर मिल सके और वीडियो आप टाइम पर देख सके। मेरी बैक साइड पर देखें सब्ज़ा कितना खूबसूरत लग रहा है यार, बेस्ट है व्यू। और बस अभी घर को, क्योंकि पहले कपड़े मेरे गीले हो गए थे, अभी फिर गीले हो जाएंगे अगर बाहर रहा तो बेस्ट है कि मैं घर ही चला जाऊँ। तो इसी के साथ ज़हीर हसन को दीजिए इजाज़त। अपना बहुत सारा ख्याल रखें, मुझे भी दुआ में याद रखें, ढेर सारा प्यार। अल्लाह हाफिज़।